चैनल। मैं मोमिता आज आपके लिए लेके आई हूँ ड्रमस्टिक की एक रेसिपी। जो ड्रमस्टिक के फ्लावर होते हैं जनवरी के लास्ट या फरवरी के बीच तक ही मिलते हैं और ये ड्रमस्टिक के फ्लावर आपके सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा उपकार है। इसे खाने से आपको चिकन पॉक्स जैसी बीमारी जो इस समय होता है वो आपको प्रिवेंट करेगी और चिकन पॉक्स जैसी बीमारी से तो आपको बचाएगा ही और इसके साथ साथ ये फ्लावर आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करेगा, जिससे आपका शरीर बहुत डाइजेस्टिव सिस्टम वो इम्प्रूव करेगा। ड्रमस्टिक के फ्लावर की बहुत सी रेसिपी है, वो मैं आपके साथ दूसरे दिन शेयर करूँगी और आज सिर्फ आपको ये ड्रमस्टिक के फ्लावर की एक सब्जी बहुत आसान से ये आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। रेसिपी देखते हैं। मैंने ड्रमस्टिक के फ्लावर लिए हुए अच्छे से धुले हुए हैं, ये देखिए कितने खूबसूरत है। और एक ऑनियन स्लाइस किया हुआ है, पोटैटो स्लाइस किया हुआ है और पॉपी सीड यानी खसखस मिक्सी में पेस्ट किया हुआ है और सरसों का तेल, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। चलिए एक कढ़ाई लेते हैं और गैस ऑन कर देते हैं। कढ़ाई में तेल डालते हैं, तेल को थोड़ा गर्म होने दीजिए। बहुत ही इजी रेसिपी है, बनाने में आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, 10 या 15 मिनट ही लगेंगे। तो चलिए झटपट से बना लेते हैं। और हम आलू डाल दिए इसमें। आलू थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक 1 या 2 मिनट तक पका दीजिए। आलू को 2 मिनट तक पकाने के बाद हम इसमें ऑनियन डालेंगे। ऑनियन को 30 सेकेंड 1 मिनट तक पकाएंगे और इसके बाद हम इसमें एक मिर्ची डाल देंगे। आप 2 भी डाल सकते हैं जैसे आपको पसंद हो, मैंने तो एक ही डाला है। और इसके बाद हम इसमें ड्रमस्टिक के फ्लावर डाल देंगे। ड्रमस्टिक के फ्लावर 30 सेकंड तक पकाने के बाद हम इसमें हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर और नमक स्वाद अनुसार और फिर हम इसमें पॉपी सीड की जो पेस्ट है वो भी डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, 1 कप पानी ऐड करेंगे और फिर हमने नमक ऐड कर दिया है और फिर हम कढ़ाई को ढक देंगे। 10 मिनट बाद देखिए कितने अच्छे से पक गया है और कितना अच्छा खुशबू। तो ये रही ड्रमस्टिक की रेसिपी और आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक करना मत भूलिएगा। बाय।